हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए समान विज्ञान के वीडियो का पार्ट 13 लेकर आ गया हूं। तो यदि आप लोगों ने मेरे इस वीडियो के पिछले पार्ट को नहीं देखा है तो इस वीडियो के ऊपर राइट साइड में आई बटन होगा, उस पर प्रेस करके आप मेरे पिछले वीडियो को देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यदि आप लोग इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें तथा बगल में बनने वाले बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नेक्स्ट आने वाला वीडियो का इन्फॉर्मेशन आप सभी को मिलता रहे। तो फ्रेंड्स, चलिए आज का देखते हैं। मेरा फर्स्ट क्वेश्चन है। फ्रेंड्स, आप लोग सभी क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा क्योंकि मैं एक क्वेश्चन के साथ दूसरे क्वेश्चन को भी जोड़ने का प्रयास करता हूं। तो फ्रेंड्स, आज का मेरा फर्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं। तो मनुष्य के हृदय में 4 कोष्ठ होते हैं। तो फ्रेंड्स, मनुष्य के हृदय में 4 चेम्बर पाए जाते हैं। और मैं साथ ही आपको बता दूं कि फिश के हृदय में 2 चेम्बर कोष्ठक पाए जाते हैं और फ्रॉग के हृदय में 3 चेम्बर पाए जाते हैं। तो मनुष्य के हृदय में 4 चेम्बर पाए जाते हैं। नेक्स्ट देखिए, बच्चों में क्वाशियोरकर बीमारी किसकी कमी से होती है। तो फ्रेंड्स, बच्चों में क्वाशियोरकर बीमारी प्रोटीन की कमी से होती है। बच्चों में क्वाशियोरकर तथा एक और होता है बीमारी मरासमस। क्वाशियोरकर तथा मरासमस बीमारी बच्चों में प्रोटीन की कमी से होती है। फ्रेंड्स, यह एक प्रकार का बच्चों में होने वाला रोग है जिसमें होता है क्या कि बच्चों का हाथ पांव दुबला हो जाता है और पेट बाहर निकल आता है क्वाशियोरकर नामक बीमारी में। तो क्वाशियोरकर नामक बीमारी बच्चों में प्रोटीन की कमी से होती है। नेक्स्ट देखिए, रक्तदाब की माप किस यंत्र से की जाती है। तो ब्लड प्रेशर की माप स्फिग्मोमेनोमीटर नामक यंत्र से की जाती है। और मैं बता दूं कि एक नॉर्मल व्यक्ति का नॉर्मल जो बीपी होता है 120/80 होता है। फ्रेंड्स, ऊपर वाला को सिस्टोलिक बोला जाता है, नीचे वाला को डायस्टोलिक बोला जाता है। तो एक वयस्क व्यक्ति का नॉर्मल बीपी ब्लड प्रेशर होता है 120/80 और रक्तदाब की माप स्फिग्मोमेनोमीटर से की जाती है। नेक्स्ट देख लीजिए, मनुष्य के लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है। तो फ्रेंड्स, मनुष्य के लार में टाइलिन नामक एंजाइम पाया जाता है। नेक्स्ट है, विटामिन का आविष्कार किन्होंने की थी। तो फ्रेंड्स, विटामिन का खोज फंक ने किया था 1911 ईस्वी में। विटामिन का खोज फंक ने 1911 ईस्वी में किया था। नेक्स्ट देख लीजिए, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में आनुवंशिक गुणों का स्थानांतरण किसके द्वारा होता है। तो क्रोमोसोम के द्वारा। क्रोमोसोम के द्वारा ही एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में आनुवंशिक गुणों का स्थानांतरण होता है, जिसे हिंदी में गुणसूत्र भी बोला जाता है। तो एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में आनुवंशिक गुणों का स्थानांतरण गुणसूत्र द्वारा या क्रोमोसोम द्वारा। नेक्स्ट देख लीजिए फ्रेंड्स, जल में घुलनशील विटामिन कौन कौन सा है। तो जल में घुलनशील विटामिन बी और सी है। इसको फ्रेंड्स आप लोग विथ ट्रिक WBC याद रख सकते हैं। वाटर में सोलूबल होता है बी और सी। WBC से आप लोग याद रख सकते हैं बी और सी विटामिन जल में घुलनशील होता है। वाटर में सोलूबल होता है बी और सी। और साथ ही मैं बता दूं कि वसा में सोल्यूबल होता है फ्रेंड्स ADE के विटामिन होते हैं वसा में घुलनशील। नेक्स्ट देख लीजिए, लीवर में भविष्य के लिए कौन सा विटामिन भंडारित रहता है। तो लीवर में भविष्य के लिए विटामिन ए भंडारित रहता है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, गाय के दूध का रंग पीला किस कारण से होता है। तो गायों का दूध का रंग हल्का पीला कैरोटीन नामक प्रोटीन के कारण होता है। उसमें कैरोटीन नामक प्रोटीन की उपस्थिति के कारण गाय का दूध हल्का पीला होता है। नेक्स्ट देख लीजिए फ्रेंड्स, शरीर के ऊतकों का निर्माण किससे होता है। तो शरीर के ऊतकों का निर्माण प्रोटीन से होता है। नेक्स्ट है, शरीर में पित्त का निर्माण कहाँ होता है। तो शरीर में पित्त का निर्माण यकृत अर्थात लीवर में होता है। और मैं बता दूं कि इस पित्त का स्राव तो यकृत से होता है और पित्ताशय में जाकर जमा होता है। पित्ताशय में गॉल ब्लाडर में जाकर यह जमा होता है फ्रेंड्स। तो पित्त का स्राव यकृत से और पित्ताशय में जमा होता है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, कोशिका का शक्ति केंद्र किसे कहा जाता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया कोशिका का ही एक भाग होता है जिसे
कोशिका का पावर हाउस भी कहा जाता है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, मानव शरीर में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो मानव शरीर में गुणसूत्रों की संख्या 46 होती है, या कहीं कहीं 23 जोड़ा दिया रहता है, तो वही हुआ। संतान के लिंग निर्धारण के लिए किनका गुणसूत्र उत्तरदायी होता है? तो संतान के लिंग निर्धारण के लिए पुरुष का गुणसूत्र अर्थात पिता का गुणसूत्र उत्तरदायी होता है, न कि माता का। नेक्स्ट देखिए, अंतरिक्ष यान के केबिन में कौन सा पादप उगाकर अंतरिक्ष यात्री प्रोटीन युक्त भोजन, जल और ऑक्सीजन प्राप्त कर सकते हैं? तो क्लोरेला नामक एक शैवाल होता है, उसका प्रयोग अंतरिक्ष यात्री अपने केबिन में उगाकर प्रोटीन युक्त भोजन, जल और ऑक्सीजन प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, नारियल का कौन सा भाग का उपयोग हम खाने में करते हैं? तो भ्रूण पोष, जिससे इंग्लिश में एंडोस्पर्म भी बोला जाता है, एंडोस्पर्म। तो फ्रेंड्स, नारियल का खाने योग्य भाग है भ्रूण पोष या एंडोस्पर्म। नेक्स्ट देख लीजिए, संसार में सबसे लंबा वृक्ष कौन सा है? तो सिकोया वृक्ष सबसे लंबा है संसार में। प्रोटीन का उत्पादन स्थल, फैक्ट्री ऑफ प्रोटीन किसे कहा जाता है? तो राइबोसोम को फैक्ट्री ऑफ प्रोटीन कहा जाता है। नेक्स्ट है, वर्गीकरण की आधारीय इकाई होती है? तो वर्गीकरण की आधारीय इकाई जाति होती है, स्पेसीज। वायरस बने होते हैं? तो फ्रेंड्स, वायरस प्रोटीन व न्यूक्लिक अम्लों के बने होते हैं, प्रोटीन और न्यूक्लिक अम्लों के। नेक्स्ट है, सूअर का गर्भावधि कितने समय का होता है? तो 114 दिन का। सूअर का गर्भावधि 114 दिन का होता है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, रुधिर वर्ग ओ धारण करने वाले व्यक्तियों में कौन सा प्रोटीन पदार्थ नहीं पाया जाता है? तो रुधिर वर्ग ब्लड ग्रुप ओ में कोई भी एंटीजन नहीं पाया जाता है, कोई भी एंटीजन, ए दो प्रकार के एंटीजन होते हैं, ए तथा बी, जो नहीं पाया जाता है, ए तथा बी ब्लड ग्रुप ओ में नहीं पाया जाता है। और साथ ही मैं बता दूं कि एंटीबॉडी ए और बी इसमें पाए जाते हैं, दोनों पाए जाते हैं। ब्लड ग्रुप ओ में एंटीबॉडी ए तथा बी दोनों पाए जाते हैं, लेकिन एंटीजन ए और बी नहीं पाया जाता। और साथ ही मैं बता दूं कि ब्लड ग्रुप ओ वाले व्यक्ति को यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है, सर्वदाता। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, जंतुओं में कैनाइन दांत का उपयोग होता है? तो जंतुओं में कैनाइन दांत का उपयोग मांस पकड़ने व फाड़ने के लिए होता है। तो कैनाइन दांत का उपयोग होता है मांस पकड़ने तथा फाड़ने के रूप में होता है। इस कैनाइन दांत को हिंदी में रदनक भी बोला जाता है। और यह मनुष्य में 4 होते हैं, मनुष्य में 4 कैनाइन दांत पाए जाते हैं, जिसका प्रयोग मनुष्य पकड़ने और फाड़ने में करता है अपने फूड को। नेक्स्ट फ्रेंड, केंचुए की कितनी आंखें होती है? तो कोई नेत्र नहीं होता है, केंचुआ में कोई नेत्र नहीं। नेक्स्ट देखिए, हाइड्रोपोनिक्स किसे कहते हैं? तो जलीय माध्यम में पौधे उगाना, तो जल में पौधे उगाना हाइड्रोपोनिक्स कहलाता है। प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं किसमें पाई जाती है? नेक्स्ट है, प्रोकैरियोटिक कोशिका किसमें पाई जाती है? तो फ्रेंड्स, प्रोकैरियोटिक कोशिका जीवाणु व नीलहरी शैवालों में पाई जाती है। प्रोकैरियोटिक कोशिका वैसी कोशिका होती है जिसमें केंद्रक का अभाव होता है। ये कोशिकाएं पूर्ण विकसित नहीं होती है फ्रेंड्स, केंद्रक का अभाव इसमें होता है। और यूकैरियोटिक नामक कोशिका में केंद्रक पाया जाता है और वह विकसित कोशिका कहलाता है। जीव तथा पादपों में वैसे ही कोशिका पाई जाती है, यूकैरियोटिक कोशिकाएं। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, रोगों के संचरण के लिए उत्तरदायी कीटों को क्या कहा जाता है? तो रोगों के संचरण के लिए उत्तरदायी कीटों को वेक्टर कहा जाता है, वेक्टर। नेक्स्ट है, किन्हीं 2 मांसाहारी पौधे के नाम बताएं? तो संडियू और घटपर्णी।
सैंडयू तथा घटपर्णी। नेक्स्ट देख लीजिए, मछलियों के यकृत तेल में किसकी प्रचुरता होती है? तो मछलियों के यकृत तेल में विटामिन डी की प्रचुरता होती है। नेक्स्ट है फ्रेंड, ऊँट अपने कुबड़ का उपयोग किस काम के लिए करता है? तो वसा के संग्रहण के लिए ऊँट अपने कुबड़ का इस्तेमाल करता है। नेक्स्ट है फ्रेंड, थैलेसीमिया। थैलेसीमिया के रोगी के शरीर में किसके संश्लेषण की क्षमता नहीं होती है? तो जिस व्यक्ति को थैलेसीमिया नामक रोग होता है उसमें हीमोग्लोबिन को संश्लेषित करने की क्षमता नहीं रहती। नेक्स्ट है फ्रेंड, लाल रक्त कणिकाओं अर्थात आरबीसी के निर्माण के लिए किसकी उपस्थिति आवश्यक है? तो फॉलिक अम्ल की। फॉलिक अम्ल की उपस्थिति अनिवार्य है किसके लिए? आरबीसी के निर्माण के लिए। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, शरीर के द्रव में जल और नमक के मिश्रण के नियमन को क्या कहा जाता है? तो ओस्मो रेगुलेशन। नेक्स्ट देख लीजिए, दर्द दूर करने वाली दवाएं क्या कहलाती है? तो एनाल्जेसिक। वे दवाएं जो दर्द को हरण कर लेती है एनाल्जेसिक दवाएं कहलाती है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, सामान्यतः गाय का जीवन काल लगभग कितना होता है? तो 20 से 25 वर्ष। फ्रेनोलॉजी का संबंध किस अंग से है? तो फ्रेनोलॉजी विज्ञान का वह शाखा है जिसमें किडनी अर्थात वृक्क का अध्ययन किया जाता है। तो किडनी का अध्ययन फ्रेनोलॉजी। कौन सी ग्रंथि मानव शरीर में उत्तेजना का कारण होता है? तो एड्रीनल ग्रंथि। एड्रीनल ग्रंथि उत्तेजना का कारण होता है और इससे निकलने वाले हार्मोन है एड्रीनेलिन जिसे लड़ो और उड़ो हार्मोन भी बोला जाता है। तो एड्रीनल ग्रंथि को उत्तेजना का कारण माना जाता है जो किडनी के ऊपर स्थित होता है। नेक्स्ट है फ्रेंड, यदि माता का रक्त समूह ए तथा पिता का बी है तो संतान में कौन सा रक्त समूह हो सकता है? तो ए बी तथा ओ कोई भी। तो फ्रेंड्स, यदि माता का ए है और पिता का बी है तो चारों रक्त समूह में से कोई भी हो सकते हैं। चारों रक्त समूह में से सभी हो सकते हैं, ए बी ओ। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, डीएनए में 4 प्रकार के न्यूक्लियोटाइड्स पाए जाते हैं जिनका नाम है तो एडेनिन, थाइमिन, गुआनिन और साइटोसिन। तो डीएनए में 4 प्रकार के न्यूक्लियोटाइड्स हैं, एडेनिन, थाइमिन, गुआनिन तथा साइटोसिन। और मैं साथ ही बता दूं कि आरएनए में थाइमिन के जगह पर यूरेसिल रहता है, यूरेसिल। तो डीएनए में हो गया एडेनिन, थाइमिन, गुआनिन और साइटोसिन और आरएनए में हो जाएगा एडेनिन, यूरेसिल। थाइमिन के जगह पर यहाँ यूरेसिल कर लेना है और गुआनिन, साइटोसिन। नेक्स्ट है फ्रेंड, ताज़ा मूत्र में कोई गंध नहीं होती है जबकि कुछ समय बाद इससे तीव्र दुर्गंध हो जाती है। कारण क्या है? तो बैक्टीरिया के कारण यूरिया का अमोनिया में परिवर्तन हो जाना। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हम लोग को पता होगा कि हमारे शरीर में यूरिया का फॉर्मेशन यकृत द्वारा होता है और किडनी द्वारा उसे मूत्र के साथ बाहर कर दिया जाता है। तो यही यूरिया बैक्टीरिया जिसे कन्वर्ट कर देता है अमोनिया में, जिसके कारण यह दुर्गंध देती है। रक्त के जमने में किस आयन की भूमिका होती है? तो कैल्शियम आयन की। कैल्शियम आयन की भूमिका होती है रक्त के जमने में। और विटामिन के भी रक्त के जमने में सहायक होता है। लैंगरहैंस द्वीप कहाँ पाए जाते हैं? तो अग्न्याशय में। अग्न्याशय में लैंगरहैंस द्वीप पाए जाते हैं जिसके लैंगरहैंस के बीटा कोशिका से इंसुलिन की स्राव होती है जो हमारे ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित करता है। तो लैंगरहैंस द्वीप कहाँ पाया जाता है? अग्न्याशय में पाए जाते हैं, पेनक्रियाज जिसे बोला जाता है। उत्तेजित भीड़ को तितर बितर करने में पुलिस द्वारा प्रयोग की जाने वाली अश्रु गैस क्या है? तो फ्रेंड्स, अश्रु गैस अमोनिया है। भीड़ को तितर बितर करने में पुलिस अश्रु गैस अमोनिया का प्रयोग करता है। और साथ ही मैं बता दूं कि क्लोरोएसिटोफिनोन भी अश्रु गैस ही है।
क्लोरोएस्टोफिनोन अश्रु गैस वो भी है, और साथ ही साथ अमोनिया भी। मच्छर भगाने वाली क्रीम के मुख्य अवयव किस चीज से प्राप्त किया जाता है? तो नीम से। मच्छर भगाने वाले क्रीम के मुख्य अवयव किस पेड़ से प्राप्त किया जाता है? तो नीम से। नेक्स्ट है फ्रेंड, लंबे समय तक कठोर शारीरिक कार्य के पश्चात मांसपेशियों में थकान अनुभव होने का क्या कारण है? तो ग्लूकोज का अवक्षय होना, अवक्षय अर्थात अपघटन होना, विघटन होना, डिकम्पोजिशन होना। तो ग्लूकोज बदल जाता है लैक्टोज में, सॉरी फ्रेंड, लैक्टिक एसिड में बदल जाता है ग्लूकोज। तो इसी कारण मांसपेशियों में थकान अनुभव होता है। ग्लूकोज बदल जाता है लैक्टिक एसिड में, ग्लूकोज बदलता है लैक्टिक एसिड में, जिसका केमिकल फार्मूला होता है C3H6O3। नेक्स्ट है, हड्डी और मांसपेशियों को जोड़ने का कार्य कौन करता है? तो फ्रेंड्स यहाँ गलती दे रहा है, हड्डी और मांसपेशियों को आपस में जोड़ने का काम करता है टेंडन। इसको विथ ट्रिक आप लोग याद रख सकते हैं, BTM बटम से याद रख सकते हैं। बोन अर्थात हड्डी को मसल्स के साथ जोड़ता है, बोन को हड्डी को मसल्स के साथ जोड़ता है टेंडन। विथ ट्रिक BTM बटम से ये आप लोग याद रख सकते हैं, बोन को मसल्स से जोड़ता है टेंडन। और एक और होता है लिगामेंट, तो लिगामेंट इसको विथ ट्रिक BLB बल्ब से याद रख सकते हैं, बोन को बोन से जोड़ता है लिगामेंट। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, मानव शरीर में 24 घंटे में कितने लीटर लार निकलते हैं? तो मानव शरीर में 24 घंटे में लगभग 1.5 लीटर लार निकलते हैं, 1.5 लीटर। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, खुजली का रोग स्कर्वी का कारण क्या है? तो फ्रेंड्स यहाँ स्कर्वी नहीं होना चाहिए, स्केबीज उसको बोला जाता है। स्कर्वी विटामिन C के कमी से होने वाला रोग है। तो खुजली का रोग स्केबीज का क्या कारण है? तो कवक है कारण, स्केबीज का कारण। नेक्स्ट देख लीजिए, टेस्ट ट्यूब बेबी का क्या अर्थ है? तो पात्र निषेचन फिर गर्भाशय में प्रतिरोपण, पात्र में निषेचन और गर्भाशय में प्रतिरोपण। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, मानव शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी कौन सी है? तो फ्रेंड्स मानव शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी कुल्हा की मांसपेशी है। कुल्हा को हिप भी बोला जाता है। तो हिप की मांसपेशी, हिप का मसल्स ही सबसे बड़ा है मानव शरीर की मांसपेशी, और उस मांसपेशी का नाम है ग्लूटियस मैक्सिमस। और शरीर की सबसे छोटी मांसपेशी का नाम है अस्टेपीडियस। तो शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी कुल्हा की मांसपेशी, जिसे ग्लूटियस मैक्सिमस बोला जाता है, और शरीर की सबसे छोटी मांसपेशी अस्टेपीडियस हो गया। और साथ ही मैं बता दूं कि मानव शरीर में टोटल 639 मसल्स पाए जाते हैं, 639 मांसपेशियां पाए जाते हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, लाल रक्त कण RBC का निर्माण कहाँ होता है? तो RBC का निर्माण होता है अस्थि मज्जा, बोन मैरो में इसका निर्माण होता है। और RBC का जो मृत्यु होता है लीवर या प्लीहा, जिसे स्प्लीन भी बोला जाता है, प्लीहा तिल्ली जिसे इंग्लिश में स्प्लीन बोला जाता है फ्रेंड्स। तो RBC का जो निर्माण होता है अस्थि मज्जा में हो गया, और इसका मृत्यु होता है लीवर या स्प्लीन तिल्ली जिसको बोला जाता है उसमें होता है। तो मृत्यु होता है लीवर और स्प्लीन में, जिसे RBC का कब्रगाह भी बोला जाता है। तो लीवर और स्प्लीन को RBC का कब्रगाह भी बोला जाता है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, बचे हुए भोजन एवं हार्मोन का शरीर में संवहन किनके द्वारा होता है? तो प्लाज्मा के द्वारा। रक्त का एक भाग होता है प्लाज्मा, तो पचे हुए भोजन एवं हार्मोन का शरीर में संवहन प्लाज्मा के द्वारा होता है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, माता और पिता में उपस्थित RH फैक्टर किस परिस्थिति में शिशु की गर्भावस्था अथवा जन्म की तुरंत बाद मृत्यु हो जाती है?
तो फ्रेंड्स यदि पिता का RH फैक्टर प्लस है और माता का RH फैक्टर यदि माइनस है तो इस परिस्थिति में शिशु की गर्भ अवस्था अथवा जन्म के तुरंत बाद मृत्यु हो जाती है, यदि पिता का RH प्लस हो और माता का RH माइनस। नेक्स्ट देख लीजिए, आमाशय से निकलने वाले जठर रस में कौन कौन सा एंजाइम पाए जाते हैं? तो पेप्सिन तथा रेनिन। आमाशय से निकलने वाले जठर रस में दो तरह के एंजाइम पाए जाते हैं, पेप्सिन तथा रेनिन। और इस पेप्सिन नामक एंजाइम का काम होता है प्रोटीन को पेप्टोन्स में बदलना, और इस रेनिन का काम होता है दूध के प्रोटीन केसिनोजिन को पाचित करना, अर्थात दूध के प्रोटीन को पचाना रेनिन का काम होता है। और यह पेप्सिन क्या करता है? प्रोटीन को पेप्टोन्स में बदल देता है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, हृदय से शरीर की ओर रक्त ले जाने वाली रक्तवाहिनी कौन सी है? तो हृदय से शरीर की ओर ले जाने वाली रक्तवाहिनी होती है धमनी, जिसमें शुद्ध रक्त पाया जाता है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, मूत्र का रंग हल्का पीला उसमें उपस्थित किस वर्णक के कारण होता है? तो मूत्र का रंग हल्का पीला उसमें उपस्थित यूरोक्रोम वर्णक के कारण होता है, और इस यूरोक्रोम वर्णक का निर्माण हीमोग्लोबिन के विखंडन से होता है। तो मूत्र का रंग हल्का पीला यूरोक्रोम के कारण होता है। वृक्क में बनने वाली पथरी में किसका जमाव होता है? तो कैल्शियम ऑक्सलेट। पथरी होता है कैल्शियम ऑक्सलेट का। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन सी का रासायनिक नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड। नेक्स्ट देख लीजिए, कालाजार की बीमारी किस परजीवी के कारण होता है? तो लिस्मेनिया डोनावानी। कालाजार की बीमारी लिस्मेनिया डोनावानी नामक परजीवी के कारण होता है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, टिटनेस द्वारा प्रभावित शरीर का कौन सा अंग होता है? तो टिटनेस द्वारा प्रभावित शरीर का अंग है तंत्रिका तंत्र। तंत्रिका तंत्र प्रभावित होता है टिटनेस नामक रोग में। नेक्स्ट है फ्रेंड, पेनिसिलिन नामक प्रतिजैविक। पेनिसिलिन किससे प्राप्त होता है? तो कवक से। पेनिसिलिन नामक प्रतिजैविक पेनिसिलियम किससे प्राप्त होता है? तो कवक से। नेक्स्ट देख लीजिए, हृदय स्नायुओं को नियमित अंतराल से सिकुड़ने में कौन सा विद्युत यंत्र प्रतिस्थापित किया जाता है? तो पेसमेकर। हृदय की गति को बनाए रखने के लिए पेसमेकर का प्रयोग किया जाता है। हृदय और फेफड़ों की आवाज़ सुनने के लिए डॉक्टर किस यंत्र का प्रयोग करते हैं? तो स्टेथोस्कोप का प्रयोग करते हैं। स्टेथोस्कोप का प्रयोग करते हैं हृदय और फेफड़ों की गतियों को सुनने के लिए। नेक्स्ट था लास्ट देखिए फ्रेंड्स, मानव शरीर में कुल अस्थियों की संख्या कितनी है? तो 206 पाया जाता है मानव शरीर में कुल अस्थियों की संख्या। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हम लोगों ने सामान्य विज्ञान का कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न देखा जो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड्स, यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं, और यदि वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को जल्दी से जल्दी लाइक कर दें तथा अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। और यदि इस वीडियो में कहीं त्रुटि रह गई हो तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।